अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है दोस्तों। मैंने अभी कुछ देर पहले आपसे बात की थी जो सेंटर लॉकिंग जब मैं लगा रहा था बिल्डर में, तो अल्हम्दुलिल्लाह काम जो है कंप्लीट हो गया है। अभी मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। देख रहे हैं, और मीटर में इंडिकेटर भी जल रहा है। देख रहे हैं, ये इंजन किलर लगाया हुआ है मैंने, इंजन कट ऑफ के लिए, मतलब इग्निशन कट ऑफ के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा काम कंप्लीट हो गया। तो बाकी मैं फ़िटिंग विटिंग करके फिर मैं आपको बताता हूँ कि क्या है।